सो हे गाइज, मेरा नाम है प्रेम। आप सबका स्वागत करते हैं एक नए एसपी ब्लॉग्स चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जाने वाले हैं kasarwadvli वाटरफॉल, जो यहाँ से करीब 5 से 6 किलोमीटर दूर है। अभी हम फिलहाल कैडबरी बस स्टॉप पे हैं। तो फिर अभी जाने के लिए 700 नंबर, यहाँ से 700 नंबर बस या 361 बस जाती है। तो हम लोग देखेंगे कौन सी बस मिलेगी और क्या मज़ा करेंगे, वो सब दिखाएंगे। तो अभी ये मेरे दोस्त है, ये मेरा भाई है और ये मेरा दोस्त है। तो और 2 लोग आने वाले हैं। तो अभी के लिए इतना ही, बाद में मिलेंगे। यहाँ से सीधा जाना है हम लोग को, इधर वाटरफॉल आएगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। रुको जरा, सब्र करो। और इधर से हम लोग हाईवे ज्वाइन करेंगे, ये सीधा जाएंगे और उस साइड का नहीं पता। यहाँ से सीधा जाके हम लोग शायद जल्दी वाटरफॉल पहुँचेंगे। ओके। अरे हमें बुला रहे हैं, बहुत जल्दी चलो, ऐसा भी संकेत दे रहे हैं बात। तो अभी हम यहाँ नदी तक पहुँच गए हैं। फिर यहाँ से ये देखो, ये सामने जाना है, थोड़ा सा डिफिकल्ट तो रहेगा। अभी इधर से जाना है, बहुत अंडे गिरे यहाँ पे। इधर से जाने वाले हैं हम लोग। ये हमारे इन्फॉर्मेशन है, ये बात कर रहे हैं फोन पे। ये मेरा भाई और वो उधर से पीछे। ओके।
अभी हम लोग इधर से जा रहे हैं. तिकडून तसं तिकडे जावा, त्या साईडला जाऊ. तुझ्या मी वरती पहिला पाहुणार आहे तुझ्या नंतर पहिला वरती डोंगरानंतर हे बा इथे भाई ते येतोय बघ ती पब्लिक तिथे वॉटरफॉल. तिकडे जाऊ फिरू ना काय वॉटरफॉल इथे नदी आहे ती तिथे वाटरफॉल में अभी नैरो रोड है बहुत. बरोबर है भाई, पॉइंट है बरोबर चाललं. और हम लोग ये हमारे जो गाइड है वो बहुत अच्छे से हम लोग को बोल रहे हैं, ठीक से जा रहे हैं. हमारे आगे भी बहुत सारे लोग हैं. अरे बाबा चल ना. हमारा भाई थोड़ा सा शे बॉय है हमारा थोड़ा. ये यहाँ पे छोटा सा नदी जैसा कुछ तो और ये बहुत डेंजर लोग है. चल रे सर भेंडी काय नाही करे. अभी यहाँ से हम लोग को बहुत ट्रैकिंग है. ये हमारा भाई तो फुल मुगली बन रहा है. सर बहुत ऊंचा है यार, दम निकल रहा है ट्रैकिंग करते वक्त. सर इथून चल अभी ऊपर से आ रहे हो. बहुत अच्छा है रिव्यू. हम लोग लास्ट तक पहुंच गए. ये हमारे हम सब लोग, ये पीछे वाटरफॉल है, बहुत मजा आ रहा है. अरे सो गाइस हम लोग का अभी सब कुछ हो गया है. हम लोग अभी घर पे जा रहे हैं. फिर एक बार हैप्पी इंडिपेंडेंस डे. और आना है तो बहुत मजा आता है यहाँ पे. ये स्पॉट kasarwadvli बस स्टॉप से करीब 1 किलोमीटर अंदर है. 1 किलोमीटर अंदर है. और ये हर घर तिरंगा
आप देख सकते हो सामने, ये हमारी गैंग। और आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में।